हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रिधांग और आज हम बनाएंगे पेपर एरोप्लेन। हाँ, आइए हम आपको दिखा देते हैं। देखिए, ऐसा होगा हमारा पेपर एरोप्लेन। ठीक है, अब हम आपको दिखाएंगे कि इसे कैसे बनाया जाता है और इसमें क्या क्या लगता है। ये देखिए, इसके लिए चाहिए सिर्फ एक शीट। समझ गए? फिर हम इसे बिल्कुल यूं, फिर यूं मोड़ना है, हमने यूं कर देना है, फिर यूं, फिर हाफ फोल्ड करना है। ये फिसलता बहुत है। ये देखिए हमारा पहले जैसा एरोप्लेन। बाय। और आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि ये वीडियो कैसी लगी और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन ऑन करना ना भूलें। बाय।